आपकी हम चर्चा करेंगे वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर विकास यादव से और विषय है खांसी। पिछले कुछ दिनों से खांसी के मरीजों में अप्रत्याशित वृद्धि हुई है। अस्पतालों में खांसी, जुकाम, बुखार, गले में इंफेक्शन जैसी समस्याओं के मरीज लगातार बढ़ रही हैं। डॉक्टर भी परेशान हैं कि आखिर अच्छी से अच्छी दवाओं के बाद भी जल्द ठीक नहीं हो रहे मरीज। क्या कहती है ICMR और क्या है इस वायरस का नाम और क्या है सावधानियां? देखिए खास मुलाकात डॉक्टर विकास यादव से देवेश कुमार स्वर्णकार के साथ। नमस्कार, गुड मॉर्निंग। आज हम अपनी टीम के साथ आपको एक ऐसी खबर से रूबरू कराने जा रहे हैं जिसको लेकर जनपद जालौर ही नहीं, बुंदेलखंड ही नहीं, उत्तर प्रदेश ही नहीं, देश ही नहीं, समूचे विश्व में इसकी चर्चा हो रही है और वो है दिनों दिन होती खांसी। बच्चे आमतौर पर तो ये देखा जाता है कि खांसी 1 या 2 दिन में ठीक हो जाती है। छोटी मोटी प्रिकॉशन ली, दवाएं ली, कुछ एंटीबायोटिक ले ली, ठीक हो जाती है। लेकिन इस बार की खांसी को तो जैसे थमने का नाम ही नहीं ले रही है। 2 से 3 दिन छोड़िए, 3-3, 4-4 हफ्ते में भी ये खांसी ठीक नहीं हो। डॉक्टर भी परेशान है, एंटीबायोटिक लिख रहे हैं, एंटी एलर्जिक लिख रहे हैं, उसके बाद भी इस खांसी पे काबू नहीं पाया जा रहा। इसके पीछे की जो वजह निकल के सामने आ रही है वो बड़ी चौंकाने वाली है। ICMR ने जो गाइडलाइन उसके मुताबिक एक वायरस है, कभी किसी समय में N1H1 नाम के एक वायरस से संक्रमण फैला हुआ था, लेकिन ये वायरस जो है ये N3H2 नाम की वायरस है और जिसकी वजह से खांसी जो है पूरे विश्व में लगातार गला पकड़ रही है। क्योंकि जो है अक्सर होता क्या है, खांसी होती है, सूखी खांसी होती है, फिर थोड़ा सा बलगम होता है, उसके बाद फिर गले में दिक्कत होने लगती है। इसको लेके आज हम जो है डॉक्टर विकास यादव से आपको रूबरू करें कि हमारे पास जो जानकारी है ICMR की जानकारी वो कितनी सत्य है, उसके बारे में क्या और अपडेट है, कैसे इसके लक्षण होते हैं, क्या इससे बचाव है और क्या क्या तरीके हैं जिससे इन पर काबू पाया जा सकता है। तो चलिए मिलवाते हैं आपको डॉक्टर विकास यादव से। विकास जी नमस्कार। हमें ये बताइए कि इस समय जो खांसी हो रही है वो आमतौर पर जो खांसियां होती हैं उससे कहीं हटके है और काबू में नहीं आ रही, वजह क्या हो सकती है, क्या है देखिए, जैसे कि इस बार खांसी का प्रकोप हुआ है, ऐसा खांसी के मरीज पहले कभी नहीं आते थे। फ्लू वायरस के इन्फेक्शन जैसा कि सबको पता है कि इस मौसम में बहुत ज़्यादा होते हैं, H1N1, H3N2 वगैरह जो हम सुन रहे हैं, जैसा आपने बताया जी, तो बताया है कि इस बार जो H3N2 इन्फ्लुएंजा का इन्फेक्शन हुआ है ये बहुत ही एक तरीके से देखा जाए तो घातक प्रतीत हो रहा है। हम तो ये कहेंगे कि कोरोना में जिन बच्चों को खांसी और इन्फेक्शन हुए अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में, वो भी जल्दी ठीक हो गए थे, बट अभी का जो इन्फेक्शन है इस वायरस का ये बहुत ही घातक हो रहा है और इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत ये आ रही है कि माइल्ड सा फीवर आता है और ड्राई कफ रहता है, सूखी खांसी बहुत, और वो खांसी 3-3 हफ्तों तक किसी को आ रही है। और हमारे पास जितने मरीज आ रहे हैं करीब अगर हम उसके 30 से 40% मरीज ऐसे हैं जिनकी खांसी 2-2 हफ्ते से ठीक नहीं हो रही है। तो ये एक चिंता का विषय है, लेकिन जैसा कि एक वायरल डिजीज है, अपनी पूरी साइकिल पूरी करती है और उसके सिम्टम का हम लोग इलाज करते हैं और उनके सिम्टम का इलाज करने के साथ साथ कुछ घरेलू नुस्खे और प्रिकॉशन अगर हम ले रहे हैं तो मरीज रिस्पॉन्ड कर रहे हैं और ठीक हो रहे हैं। जैसे क्या घरेलू नुस्खे हैं? लेकिन सबसे पहली चीज़ की वायरल डिजीज है, एंटीबायोटिक का कोई रोल नहीं है। सबसे पहली चीज़ है कि हम सबसे यही कहना चाहते हैं कि मरीज खुद एक एंटीबायोटिक ना ले बिना डॉक्टर की सलाह से। एंटीबायोटिक का यूज हम तब करते हैं जब कोई सिम्टम, सेकेंडरी सिम्टम या कुछ ऐसे सिम्टम आ रहे होते हैं जो हमें लगता है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है, तो हम एंटीबायोटिक का यूज करते हैं पहली चीज। दूसरी, उसके अलावा अभी हम सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करते हैं। खांसी अगर ड्राई है तो कफ सप्रेशन देते हैं, एंटी एलर्जिक ड्रग देते हैं, साथ में कहते हैं कि आप पानी की भाप लें, स्टीम वगैरह लें, और कुछ लोगों को तो नेबुलाइज तक कराना पड़ रहा है। बट वही है कि माइल्ड पैरासीटामोल बुखार के लिए हल्की दवाई लें, एंटी हिस्टामिनिक लें, और कफ सप्रेशन जिसकी जरूरत है, किसी को अगर कफ में बलगम आ रहा है तो उसके लिए हम लोग
कफ एक्सपेक्टोरेंस वगैरह देते हैं। बट मरीज ठीक हो रहा है, मरीज रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, थोड़ा टाइम लग रहा है क्योंकि इस डिजीज में टाइम पीरियड थोड़ा सा 2 से 3 हफ्ते से ज़्यादा लग रहा है मरीज को ठीक करने में। जी, इस चीज़ से मैं आपसे पूरी डिटेल से हूँ। जी अच्छा, छोटे छोटे जो बच्चे हैं उनको लेकर माताएं अक्सर चिंतित हो जाती हैं कि उनका बेटा ठीक है, तो इसको लेकर वो कई बार जो है जल्दबाजी में डॉक्टर्स भी बदल लेती हैं कि आज इस डॉक्टर से फायदा मिला, कल दूसरा डॉक्टर परसों और डॉक्टर हैं कि दानादार एंटीबायोटिक्स है या एंटी एलर्जिक्स है वो लगातार करते जा रहे हैं, तो उसको लेकर एक जगह क्या स्थिर होने की जरूरत है या किस तरीके से काम करने की जरूरत है? देखिए, बिल्कुल स्थिर होने की जरूरत है, संयम बनाए रखने की जरूरत है, पैनिक होने की जरूरत नहीं है। कोई भी डिजीज एक दिन में ठीक नहीं होती है, 6 से 7 दिन पूरी तरीके से ठीक होने में लगते हैं वायरल बीमारी को। और हर बीमारी का इलाज एंटीबायोटिक नहीं है। सबसे पहले हमें खुद ये प्रिस्क्राइब नहीं करना होगा कि डॉक्टर साहब एंटीबायोटिक लिख दीजिए, क्योंकि बहुत से पेशेंट आते हैं कहते हैं डॉक्टर साहब एंटीबायोटिक लिख दीजिए, या कुछ मेडिकल स्टोर से पहले से ही खा रहे होते हैं, जिसके कारण और वो पूरे दिन खाते नहीं है, 3 दिन बाद एंटीबायोटिक बंद कर देने के बाद जब वो आगे कभी उस इन्फेक्शन होता है तो एंटीबायोटिक हमारे लिए किस तरीके से कारगर नहीं होती है। तो सबसे पहली चीज़ ये एक मैसेज है कि एंटीबायोटिक का मिसयूज ना करें, जब जरूरत है तभी दें और बिना डॉक्टर की सलाह के तो बिल्कुल। अच्छा, जैसे कि ICMR जो बार बार इस चीज को कह रहा है कि जो कोरोना के जो सावधानियां हैं वो इन पर लागू हो रही हैं। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि ये भी सेम वायरल डिजीज है, ये भी सेम वायरल डिजीज है, और वायरल डिजीज में हैंड हाइजीन, ये भी खांसी से फैल रहा है, ये भी वैसे सारी चीज़ें वैसी ही हैं। मुझे आपको ये बताने की जरूरत नहीं कि कोरोना कैसे फैलता है, क्योंकि आपको सब पता है सेम ये बीमारी उस तरीके से फैलती है, एयरबॉर्न डिजीज है। तो हमें प्रिकॉशन वैसे ही रखनी है, और जब बदलता है तो हमें अपने बच्चों को हैंड वॉश से लेके सारी सफाई की चीज़ें सिखानी है और आदत में डालना है। जब भी ऐसी जगह पर जा रहे हैं तो हमें मास्क का यूज आज भी करना है। तो ये थे डॉक्टर विकास यादव, जो इस समय वायरल डिसीज है यानी कि खांसी है, जो सूखी खांसी है, उसको लेकर काफी विस्तार से इन्होंने चर्चा की। इन्होंने बताया कि किस तरीके से हम इस पर काबू पा सकते हैं। काबू तो खैर डॉक्टर ही पाएगा, लेकिन सावधानियां बरतेंगे तो कहीं ना कहीं हम इससे निजात भी पा लेंगे। अगली बार फिर से एक हाजिर होंगे एक नई समस्या, एक नए चिकित्सक के साथ। नमस्कार। जालान मेट्रो न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जालौन जनपद से जुड़ी खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले।